आदिशक्ति चरणानुरागी पूज्य गुरुजी श्री सूर्यभान जी महाराज के श्री मुख से निसृत श्रीमद् भागवत कथा। की बूटी, ये है प्रभु नाम की बूटी, जिसने पाई उसने लूटी। जरा सी जरा सी जरा सी और पिला दे यार, जरा सी और पिला प्रभु नाम की बूटी, जिसने पाई उसने लूटी। जिससे हो जाए बेड़ा पार, जरा सी जरा सी जरा सी और पिला दे यार, जरा प्रेम से बोली आनंद कंद भगवान की। अब नींद भागी वाला, अब तो भाग गए होई। परमात्मा के नाम से तो पाप कोसों भागता है। अब कलयुग इस पंडाल के आसपास तो आ नहीं सकता, और भाई बाहर पहुंच जाओ और फिर इस बूटी की जगह वो वाली बूटी पीने लग जाओ तो हमारी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन यही बूटी जब तक पीते रहोगे तब तक तो पूरे जीवन की गारंटी ले सकता हूं, कलयुग तुम्हारे नजदीक नहीं आएगा। लेकिन गौरिया पहुंच गए और दोसर की बूटी गटागट अंदर, तो फिर तो कलयुग महाराज तुम्हारे खोपड़ी में तुम्हारे घर में सब कहूं तांडव मचे हैं भैया। फिर कलयुग महाराज तुम्हारे खोपड़िया और तुम समूचे नाली में पूरो आनंद मिली है, पूरो कोई कसर नहीं। हाँ, और कोनो दादा भैया पाछे से आ गए तो दो चार लाते और मुनाफा में। हाँ, तो वो बूटी मत पियो, हम जो बूटी पिला रहे हैं यही पीते रहो, जीवन तुम्हारा धन्य हो जाएगा।